वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और आज का नई वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलते हैं थोड़ा मार्केट और आपको भी ले चलते हैं और आपको भी घुमाते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल और आपका स्वागत है मेरे चैनल में। और आज का नई वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलते हैं थोड़ा मार्केट और आपको भी ले चलते हैं और आपको भी घुमाते हैं। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। आ गए अपनी सिस्टर की मोबाइल बनवाने और मेरी सिस्टर की मोबाइल ख़राब हो गई थी। आया हूँ मोबाइल बनवाने के लिए, उसके बाद चलते हैं। जब तक मोबाइल बन रही है तब तक आप टाइम लैप्स का इनसे लुत्फ़ उठाइए आप। मोबाइल तो बन के तैयार हो गया और 400 रुपये कॉस्ट आई इसकी बनवाई, तो काफ़ी चीज़ ख़राब थी। तो अब चलते हैं इजी डे और थोड़ा शॉपिंग करते हैं अपने लिए, क्योंकि रोज़ ऑफिस आना जाना रहता है तो स्किन सनबर्न हो गई है काफ़ी मेरी। तो चलते हैं अपने लिए शॉपिंग करते हैं इजी डे से और आपको भी घुमा।
आपको घर पर मिलता हूँ और दिखाता हूँ सामान, क्योंकि यहाँ म्यूज़िक बज रहे हैं और कॉपीराइट स्ट्राइक आने का चांस है, तो इसी वजह से मैं घर पे पहुँचूँगा तो आपको वीडियो कंटिन्यू करूँगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो यार, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अच्छा लगी है तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो जल्दी से मेरे सब्सक्राइबर बन के कराइए। और निकलता हूँ मैं भी घूमने के लिए, प्लानिंग चल रही है उज्जैन जाने की मेरी, और उज्जैन हो सकता है तो मैं उज्जैन आपकी इस 25 तारीख तक उज्जैन जाऊँगा, तो आपको भी घुमाऊँगा। वहाँ महाकाल के दर्शन करना है मुझे, तो जाता हूँ, आपको भी घुमाऊँगा वहाँ पर। और इसी नोट पे आई थिंक तब तक मेरे 1000 सब्सक्राइबर तो कंप्लीट हो जाएंगे। इसी नोट पे इस वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए बाय, हैव ए नाइस डे।